Hello my dear students and my dear viewers, welcome to Learn O Mania। हमने ITI बच्चों के लिए जो रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग ट्रेड में पढ़ते हैं, इन बच्चों के लिए स्प्लिट एयर कंडीशनर ये चैप्टर स्टार्ट किया है। आज हम ये चैप्टर का थर्ड पार्ट स्टार्ट करेंगे। मेरी रिक्वेस्ट होगी कि जो लोग ने फर्स्ट टू पार्ट्स नहीं देखे हैं ये चैप्टर के, पहले वो फर्स्ट टू पार्ट्स देख लें, तब ये पार्ट देखें, उनको ज़्यादा समझ में आएगा, उनकी ज़्यादा हेल्प होगी। आज का पार्ट स्टार्ट करने से पहले मैं अगेन आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा। साथ में मैं मेरे सब्सक्राइबर जिन्होंने मेरी चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत थैंक यू कहना चाहता हूँ। अगर आपकी कोई भी कमेंट्स हैं, आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज, अपने क्वेश्चंस भेज सकते हैं। मैं ज़रूर आपकी क्वेरीज अटेंड करने की, आपकी क्वेरीज क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए आज का थर्ड पार्ट स्टार्ट करते हैं। आज के पार्ट में हम सबसे पहले देखते हैं कनेक्टिंग इंडोर यूनिट एंड आउटडोर यूनिट। देखिए ये स्प्लिट यूनिट का ये आउटडोर यूनिट है और ये स्प्लिट यूनिट का इंडोर यूनिट है। इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट, एक सक्शन लाइन के द्वारा, दूसरा है लिक्विड लाइन और तीसरा है इलेक्ट्रिकल केबलिंग वर्क। ये तीनों चीज़ों से आउटडोर और इंडोर कनेक्ट किया रहता है। देखिए ये रेड कलर की जो है ये लिक्विड लाइन है, या इसको हम डिस्चार्ज लाइन भी कह सकते हैं। दिस इज द लिक्विड लाइन जो आउटडोर यूनिट से लो टेम्परेचर, लो प्रेशर की रेफ्रिजरेंट इंडोर यूनिट तक लेके जाती है। ये ब्लू कलर की रिटर्न होती हुई सक्शन लाइन है। ये सक्शन लाइन से लो टेम्परेचर, लो प्रेशर की वेपर रेफ्रिजरेंट फिर से आउटडोर यूनिट में आती है। एंड साथ में यहाँ पर जो ये ब्लैक कलर से दिख रहा है ये केबल है, ये इलेक्ट्रिकल केबल द्वारा इंडोर यूनिट से सप्लाई जो है, इलेक्ट्रिक सप्लाई, वो आउटडोर यूनिट तक पहुंचती है। यहाँ पर हमने कुछ लिस्ट बनाया हुआ है। यहाँ पर टनेज दिखाया हुआ है स्प्लिट यूनिट का। ये सक्शन लाइन के कुछ साइजेस हैं, ये डिस्चार्ज लाइन के कुछ साइजेस हैं और ये लिक्विड लाइन के साइजेस हैं। आप चाहिए तो ये वीडियो को पॉज करके थोड़ा ये साइजेस को स्टडी कर सकते हैं। ये जो सक्शन लाइन, डिस्चार्ज लाइन, लिक्विड लाइन की साइज दी हुई है ये इंचेस में दी हुई है। इनकी डायामीटर, सक्शन लाइन की डायामीटर, डिस्चार्ज लाइन की डायामीटर और लिक्विड लाइन की जो डायामीटर है, ट्यूबिंग डायामीटर, वो इंचेस में यहाँ पर मेंशन्ड है। और आप देख सकते हैं जैसे जैसे एसी का टनेज बढ़ेगा, सक्शन लाइन, डिस्चार्ज लाइन और लिक्विड लाइन की जो डायामीटर है वो भी बढ़ती जा रही है। और साथ में एक बात और बता दूं, सक्शन लाइन का डायामीटर हमेशा डिस्चार्ज लाइन के डायामीटर के मुकाबले बड़ा होगा, ठीक है, क्योंकि सक्शन लाइन में वेपर रेफ्रिजरेंट रहती है लो टेम्परेचर, लो प्रेशर की, और डिस्चार्ज लाइन में हाई टेम्परेचर, हाई प्रेशर की लिक्विड रेफ्रिजरेंट रहती है। तो ऑलवेज सक्शन लाइन का जो डायामीटर है, ट्यूबिंग डायामीटर, वो डिस्चार्ज लाइन से बड़ा ही होगा। से फॉर एग्जांपल हाफ टन का अगर स्प्लिट यूनिट है तो उसकी सक्शन लाइन जो है वो 3/8 इंच की होगी, डिस्चार्ज लाइन भी 3/8 इंच की और लिक्विड लाइन 1/4 इंच की। अगर पौने टन का है तो आप उसी हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं कितने इंचेस का सक्शन लाइन, डिस्चार्ज लाइन और लिक्विड लाइन है। वैसे ही 1.5 टन, वैसे ही 2 टन, 2.5 टन का स्प्लिट यूनिट, यहाँ पर ट्यूबिंग साइज लिखी हुई है। ये कंपनी रेकमेंडेड ट्यूबिंग साइज है। ये ट्यूबिंग साइज आपकी बहुत मदद करेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, यहाँ पर कुछ नोट, कुछ खास बात का आपको ध्यान रखना है। पहली चीज, जो आउटडोर यूनिट है वो हमेशा आपको इंडोर यूनिट की हाइट के मुकाबले नीचे लगाने की कोशिश करनी है। आउटडोर यूनिट जो है वो इंडोर यूनिट से हमेशा नीचे की तरफ होना चाहिए। ये पहली चीज आपको याद रखनी है। इससे क्या होता है कि ऑयल रिटर्न होने में, वापस इंडोर यूनिट से ऑयल रिटर्न होने में आउटडोर यूनिट में अच्छा पड़ता है, ऑयल रिटर्न होना आसान हो जाता है। इसीलिए आउटडोर यूनिट जो है वो इंडोर यूनिट के मुकाबले थोड़ा नीचे हाइट पे होना चाहिए। चलिए आगे और देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, द इंडोर यूनिट एंड द आउटडोर यूनिट शुड बी केप्ट एज नियर एज पॉसिबल। ये जो आउटडोर यूनिट है और ये जो इंडोर यूनिट है, इनके बीच में फासला जो है वो आप कम से कम रखने की कोशिश करें।
इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट ये नजदीक होना चाहिए एक दूसरे से। इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट जितना पास पास में होगा आपकी ट्यूबिंग साइज उतनी कम होगी, और इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट के बीच में जब रेफ्रिजरेंट सर्कुलेट होती है तो प्रेशर ड्रॉप उतना ही कम होगा। ठीक है, तो इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट के बीच में फासला कम होना चाहिए, जितना कम हो सके उतना अच्छा है। प्रेशर ड्रॉप से आप तो एक प्रिवेंट होंगे, और दूसरी चीज रेफ्रिजरेंट कम चार्ज करनी पड़ेगी। ठीक है, रेफ्रिजरेंट आपको कम चार्ज करनी पड़ेगी, और जितनी रेफ्रिजरेंट चार्ज कम होगी उतना ही कंप्रेसर पे लोड कम आएगा, कंप्रेसर की लाइफ बढ़ेगी। सो आपको इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट के बीच में ये ध्यान रखना है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। अब गैस चार्जिंग के बारे में स्टडी करते हैं कि स्प्लिट यूनिट में गैस चार्ज कैसे की जाती है, पूरा कंप्लीट प्रोसेस क्या है गैस चार्ज का। स्प्लिट यूनिट में पहले तो आप याद रखिए जो ज्यादातर रेफ्रिजरेंट चार्ज की जाती है वो है R22, नेक्स्ट R32 और R410A। ये रेफ्रिजरेंट आपको स्प्लिट यूनिट में ज्यादा चार्ज की भी मिलेगी। चलिए देखते हैं चार्ज कैसे की जाती है रेफ्रिजरेंट, पूरा प्रोसेस समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले चार्ज करने से पहले आउटडोर यूनिट पर ये जो दो सर्विस वाल्व लगे रहते हैं, ये बड़ा वाला है सक्शन सर्विस वाल्व, ये 3 पोर्ट्स का होता है। ठीक है, एक तरफ यहाँ देखिए आप ये सक्शन लाइन लगी हुई है, यहाँ पर ये सर्विस पोर्ट है, और एक लाइन आउटडोर यूनिट के अंदर गई होगी। ठीक है, जो आउटडोर यूनिट के अंदर कंप्रेसर तक जाएगी, और यहाँ पर ये जो नट दिख रहा है ये नट खोलकर हम लोग यहाँ पर एलन स्क्रू देख सकते हैं। वो एलन स्क्रू की मदद से हम ये सक्शन वाल्व को ओपन या क्लोज कर सकते हैं। अगर सक्शन वाल्व को ओपन क्लोज करना है तो ये यहाँ पर जो एलन स्क्रू होगा उसके जरिए होता है। वैसे ही यहाँ पर ये लिक्विड लाइन का वाल्व है। ठीक है, ये लिक्विड लाइन लगी हुई दिख रही है यहाँ पर, ये लिक्विड लाइन से रेफ्रिजरेंट जाएगी। ये यहाँ पर अगेन ये नट खोलकर हम अंदर एलन स्क्रू देख सकते हैं, जहाँ से हम लोग ये आउटडोर ये लिक्विड लाइन के वाल्व को ओपन या क्लोज कर सकेंगे। और ये लिक्विड लाइन के अंदर एक कनेक्शन होता है जो डायरेक्ट जहाँ पर एक्सपेंशन डिवाइस या कैपिलरी ट्यूब से रेफ्रिजरेंट आएगी। यही दोनों वाल्व को मैंने यहाँ पर ये डायग्राम में बताया है। ये है लिक्विड लाइन सर्विस वाल्व। देखिए ये जो लाइन है ये लाइन से रेफ्रिजरेंट आएगी वाया कैपिलरी ट्यूब। ठीक है, यहाँ से कैपिलरी ट्यूब से लो टेम्परेचर लो प्रेशर की रेफ्रिजरेंट आएगी। यहाँ पर ये जो स्क्रू मैंने कहा था यहाँ पर वो ये एंड है। ये डेड कैप खोलकर हम लोग ये वाला अंदर का एलन स्क्रू देख सकते हैं। ये एलन स्क्रू अगर मैं पूरा राइट इन कर दूंगा तो राइट इन करने के बाद ये वाली लाइन बंद हो जाएगी, और ये एलन स्क्रू को अगर मैं राइट आउट करता हूँ, राइट आउट अगर इसे हम करेंगे तो ये वाली लाइन फिर से ऑन हो जाएगी, ओपन हो जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर एक लिक्विड लाइन के लिए पोर्ट है। यहाँ से लिक्विड लाइन आपको ले जाकर इनडोर यूनिट के साथ कनेक्ट करनी पड़ेगी। ये है लिक्विड लाइन पोर्ट। वैसे ही सक्शन सर्विस वाल्व, ये सक्शन सर्विस वाल्व जो है ये 3 वे वाल्व है। लिक्विड लाइन का सर्विस वाल्व 2 वे वाल्व होता है, एक ये वाला कनेक्शन और एक ये वाला कनेक्शन, 2 ही कनेक्शंस हैं, इसीलिए इसको 2 वे वाल्व कहते हैं। ये जो सक्शन सर्विस वाल्व है ये 3 वे वाल्व है। 3 वे वाल्व देखिए, एक ये वाला कनेक्शन सक्शन लाइन जो फिर से रेफ्रिजरेंट को लो टेम्परेचर लो प्रेशर की वेपर रेफ्रिजरेंट को कंप्रेसर में अंदर लेके जाएगा आउटडोर यूनिट के अंदर। ये है सक्शन लाइन, यहाँ पर सक्शन लाइन कनेक्ट करनी पड़ेगी। ये है सर्विस पोर्ट, यहाँ से हम सर्विसिंग के वक्त चार्जिंग लाइन वगैरह फिट करना है, यहाँ पर हम फिट करेंगे। यहाँ पर इसके अंदर श्रेडर वाल लगा रहता है या नॉन रिटर्न वाल लगा रहता है। और ये है डेड कैप मारा हुआ है यहाँ पर, ये डेड कैप हटाकर हम अंदर का एलन स्क्रू तक पहुँच सकते हैं। अगर हम एलन स्क्रू को पूरा राइट इन करेंगे, एलन स्क्रू को राइट इन करने से ये वाली सक्शन लाइन बंद हो जाएगी। सक्शन लाइन बंद होने से जो कंप्रेसर है उसका कनेक्शन कट आउट हो जाएगा। आई मीन कंप्रेसर जो है वो सक नहीं कर पाएगा रेफ्रिजरेंट को। ये वाले दोनों पोर्ट जो है खुले रहेंगे। जैसे ही हम यहाँ चार्जिंग लाइन टाइट करते हैं तो इसके अंदर का जो श्रेडर वाल्व है वो खुल जाएगा, और चार्जिंग पोर्ट ये वाला पोर्ट और ये सक्शन लाइन का जो पोर्ट है ये दोनों आपस में खुल जाएंगे।
ठीक है। तो ये आपको सर्विस वाल्व की वर्किंग राइट इन करने से क्या होता है, राइट आउट करने से एलन स्क्रू को क्या होता है, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, ये सर्विस पोर्ट जो है और ये जो सक्शन लाइन का पोर्ट है, बस ये दोनों आपस में, आपने अगर यहाँ पर चार्जिंग लाइन लगाई और चार्जिंग लाइन को टाइट किया तो अंदर का श्रेडियर वाल्व खुल जाएगा और ये कनेक्शन, सर्विस पोर्ट का कनेक्शन और ये सक्शन लाइन का कनेक्शन, ये दोनों आपस में खुल जाएंगे। अगर ये तुम्हें तीनों पोर्ट्स खुले रखने हैं तो आपको एलन स्क्रू को राइट आउट रखना पड़ेगा, और अगर आपको ये पोर्ट बंद करना है तो आप एलन स्क्रू को राइट इन रखेंगे। एलन स्क्रू को राइट इन रखने पर ये पोर्ट बंद हो जाएगा। सो ये कुछ सर्विस वाल्व की वर्किंग आपको समझ में आनी चाहिए, तो आप गैस चार्जिंग का काम कर सकते हैं, बड़ी आसानी से कर सकते हैं। वही डायग्राम में मैंने दिखाने की कोशिश की है। देखिए ये आउटडोर यूनिट यहाँ पर बताया है। आउटडोर यूनिट में ये सक्शन सर्विस वाल्व, सपोजिंग ये डिस्चार्ज सर्विस वाल्व, दिस इज द सक्शन सर्विस वाल्व और ये है डिस्चार्ज सर्विस वाल्व। ये सक्शन सर्विस वाल्व के ऊपर लगी हुई ये सक्शन लाइन जहाँ से रेफ्रिजरेंट आएगी, ये डिस्चार्ज लाइन पर लगी हुई लिक्विड लाइन जहाँ से रेफ्रिजरेंट इंडोर यूनिट में जाएगी। ये सपोजिंग मैनिफोल्ड गेज है, ये नाइट्रोजन सिलेंडर, ये वैक्यूम पंप और ये रेफ्रिजरेंट सिलेंडर। चलिए अब देखते हैं कि स्प्लिट यूनिट पर हम गैस चार्जिंग वगैरह का काम कैसे कर सकते हैं। सपोजिंग पहली चीज कि आप, हमने नई यूनिट असेंबल की और नई यूनिट कहीं फिट की है। नई यूनिट के अंदर आउटडोर यूनिट का जो कंडेंसर होता है, कंडेंसर में ऑलरेडी गैस फिल्ड अप होती है, रेफ्रिजरेंट फिल्ड अप होगी। ठीक है, तो नई यूनिट में रेफ्रिजरेंट फिल्ड अप होती है कंडेंसर के अंदर, आउटडोर यूनिट के अंदर। वो हम असेंबल करने के बाद इंडोर यूनिट को सिर्फ वो गैस हमें छोड़नी है। अब सबसे पहली चीज, अगर मैं नई यूनिट असेंबल किया है मैंने, तो ये इंडोर यूनिट और ये सारी ट्यूबिंग जो है, यहाँ पर एयर होगी। ये एयर, इंडोर यूनिट की एयर जो है, ये मुझे निकालनी है। निकालने के लिए किस तरह इंडोर यूनिट से हम एयर को निकालेंगे, इंडोर यूनिट को वैक्यूमाइज करेंगे। सबसे पहले आप डिस्चार्ज सर्विस वाल्व को आपको राइट इन ही रखना है, इसको राइट इन रखना। दूसरी चीज जो सक्शन सर्विस वाल्व है, उसको भी आपको राइट इन रखना है। सक्शन सर्विस वाल्व का जो ये सक्शन पोर्ट है, सक्शन पोर्ट से आप चार्जिंग लाइन टाइट करके चार्जिंग लाइन आप लो साइड गेज पोर्ट पर, मैनिफोल्ड का जो गेज पोर्ट है, लो साइड गेज पोर्ट, आप चार्जिंग लाइन गेज पोर्ट पर लगाएंगे। चार्जिंग लाइन का जो कॉमन पोर्ट है, मैनिफोल्ड गेज का जो कॉमन पोर्ट है, वहां से आप एक चार्जिंग लाइन जो है वो वैक्यूम पंप को अटैच करेंगे। ठीक है, तो वैक्यूम पंप से चार्जिंग लाइन लेकर आपको कॉमन पोर्ट पर लगानी है और लो साइड मैनिफोल्ड गेज के ऊपर जो लो साइड का पोर्ट है, वहां से चार्जिंग लाइन लेकर आपको सक्शन सर्विस वाल्व के सक्शन पोर्ट पर फिट करनी है। अब आप वैक्यूम पंप ऑन करेंगे। वैक्यूम पंप ऑन करने के बाद आप ये गेज मैनिफोल्ड का जो लो साइड कनेक्शन है, ये वाल्व को आपको राइट आउट करके खोलना है। ठीक है, खोलने के बाद आप यहाँ पर चार्जिंग लाइन बराबर से टाइट कर देना। जैसे ही वैक्यूम पंप चालू होगा और जैसे ही हम वैक्यूमाइज करना स्टार्ट करेंगे, ये पूरी इंडोर यूनिट पूरी वैक्यूमाइज होने लगेगी। यहाँ तक जितनी भी एयर वगैरह भरी हुई है, पूरी एयर वैक्यूमाइज होगी और सक्शन सर्विस वाल्व के सक्शन पोर्ट के जरिए वो एयर वगैरह जो भी है वो वैक्यूम पंप खींचेगा और वैक्यूम पंप उस एयर को डिस्चार्ज कर देगा। आपको यहाँ देखते जाना है लो साइड के गेज पर कि यहाँ पर कितनी वैक्यूम हो रही है। आपको वैक्यूमाइजिंग प्रोसेस कम से कम 100-200 माइक्रोन्स तक करना है। आपको वैक्यूमाइज कम से कम, इंडोर यूनिट को वैक्यूमाइज कम से कम 20 मिनट से लेकर हाफ एन आवर तक वैक्यूमाइज करना है। 20 मिनट 30 मिनट के बाद आपको वैक्यूमाइजिंग बंद करनी होगी। वैक्यूमाइजिंग बंद करने के लिए आप ये मैनिफोल्ड का जो गेज पोर्ट है, पहले इसको राइट इन कर देंगे और यहाँ से चार्जिंग लाइन आप डिस्कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, जैसे आप चार्जिंग लाइन डिस्कनेक्ट करेंगे उसके बाद ये वैक्यूम पंप को ऑफ कर देंगे। मतलब आपका इंडोर यूनिट जो है अब पूरा वैक्यूमाइज हो चुका है। इतना करने के बाद आप ये दोनों सर्विस वाल्व जो है राइट इन जो थे उसको राइट आउट कर देंगे।
आउटडोर यूनिट में जो रेफ्रिजरेंट भरी होगी R22 हो सकती है, R32 हो सकती है, R410 हो सकती है। जैसे ही आप सर्विस वाल्व को राइट आउट करेंगे, आउटडोर यूनिट की गैस जो है वो इनडोर यूनिट में जाने लगेगी। ठीक है, तो आपका आउटडोर यूनिट की जो रेफ्रिजरेंट है वो इंडोर यूनिट में जाएगी और पूरी सिस्टम में रेफ्रिजरेंट जो है वो सर्कुलेट हो जाएगी। ये तरीका है नई मशीन के ऊपर काम करने का। आप आउटडोर यूनिट की गैस इंडोर यूनिट में या पूरी यूनिट में किस तरह छोड़ेंगे। अच्छा, चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रोसीजर। आप सपोजिंग आपने एक मशीन असेंबल की है, एक मशीन आपने असेंबल की है, ना उसके आउटडोर यूनिट में गैस है ना उसके इंडोर यूनिट में गैस है, पूरी मशीन पर आपको A to Z पूरा गैस चार्जिंग का काम करना है। सबसे पहले आपको प्रेशराइज करना होगा लीक टेस्ट के लिए। ठीक है, प्रेशराइज करने के लिए आप नाइट्रोजन सिलेंडर लेंगे। नाइट्रोजन सिलेंडर के ऊपर एक चार्जिंग लाइन लगाकर आप चार्जिंग लाइन कॉमन पोर्ट पर लगाएंगे। अब एक दूसरी चार्जिंग लाइन लेकर मैनिफोल्ड गेज के लो साइड पोर्ट पर आपको कनेक्ट करना है और दूसरी चार्जिंग लाइन का जो सिरा है वो आप सक्शन सर्विस लाइन के सर्विस पोर्ट पर लगाएंगे। ठीक है, आप नाइट्रोजन सिलेंडर जो है, आपका नाइट्रोजन सिलेंडर के ऊपर जो 2 स्टेज रेगुलेटर वाल्व है उसको तकरीबन आपको 150 psig पर सेट करना है। ठीक है, मैनिफोल्ड गेज पर आपको प्रेशर देखते जाना है कितना प्रेशर होगा प्रेशर डालने के दौरान। इतना होने के बाद आप मैनिफोल्ड गेज का जो लो साइड का जो गेज पोर्ट है वो गेज पोर्ट आप राइट आउट कर देंगे। यहाँ से आप सक्शन सर्विस वाल्व को राइट आउट करेंगे, आप डिस्चार्ज सर्विस वाल्व को भी राइट आउट करेंगे या लिक्विड लाइन सर्विस वाल्व जो है उसको राइट आउट करेंगे। जैसे ही आप दोनों सर्विस वाल्व राइट आउट करते हो, मैनिफोल्ड गेज को राइट आउट करते हो, नाइट्रोजन गैस जो है वो सिस्टम में जाने लगेगी। पूरी सिस्टम में नाइट्रोजन गैस का प्रेशर बिल्टअप होगा। जितना प्रेशर बिल्टअप हो रहा है, मैनिफोल्ड का जो लो साइड का प्रेशर गेज लगा होगा वो वहां पर आपको प्रेशर देखना है कि आप कितना प्रेशर बिल्टअप कर रहे हो। तकरीबन अबाउट 150 psig प्रेशर बिल्टअप होने के बाद आप नाइट्रोजन का सर्विस सिलेंडर बंद करेंगे। आप मैनिफोल्ड गेज का जो ये लो साइड का सर्विस पोर्ट है उसे भी बंद करेंगे। ये मैनिफोल्ड गेज का जो हाई साइड का सर्विस पोर्ट है इसे तो आपको राइट एंड बंद ही रखना है। ठीक है, आप अंदर आपने अबाउट 150 psig गैस का प्रेशर भरा हुआ है। अब आप जहां जहां पर आपको डाउट है लीकेज का जॉइंट वगैरह के ऊपर, वहां पर आपको सोप सोल्यूशन लगाना है। सोप सोल्यूशन आप बनाकर सोप सोल्यूशन आप जगह जगह जहां पर आपने जॉइंट मारे हैं, ठीक है, कहीं पर भी जॉइंट हो सकता है, वहां पर आपको सोप सोल्यूशन लगाकर आपको चेक करना है लीकेज के लिए। अगर लीकेज हुआ तो सोप सोल्यूशन में बबल्स बनने लगेंगे। ठीक है, अगर बबल्स बनने लगते हैं तो आप समझ जाना वहां पर लीकेज है। वो लीकेज आपको सुधारना पड़ेगा, चाहे उसको टाइट करके या चाहे उसको ब्रेजिंग करके। अगर फ्लेयरिंग जॉइंट होगा तो आपको टाइट करना पड़ेगा, अगर ब्रेजिंग जॉइंट होगा तो प्रेशर निकाल कर आपको फिर से ब्रेस करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये तरीका है लीक टेस्ट करने का। लीक टेस्ट बहुत ही अच्छे तरीके से करना चाहिए और लीक टेस्ट के समय आप प्रेशर जो है नाइट्रोजन का वो 150 psig या ज़्यादा से ज़्यादा आपको 200 psi मेंटेन करना है। इससे ज़्यादा प्रेशर सिस्टम में मत डालिएगा। इतना प्रेशर काफ़ी है लीक टेस्ट करने के लिए। तो ये था प्रेशराइजिंग और लीक टेस्टिंग का प्रोसीजर। प्रेशराइजिंग एंड लीक टेस्टिंग के बाद अपना नेक्स्ट स्टेप गैस चार्जिंग में होगा वैक्यूमाइज करना। चलिए देखते हैं वैक्यूमाइज हम किस तरह करेंगे। वैक्यूमाइज करने के लिए आपको वैक्यूम पंप लेना है। वैक्यूम पंप पर एक चार्जिंग लाइन लगाकर, वैक्यूम पंप का जो सक्शन पोर्ट है वहां पर एक चार्जिंग लाइन लगाकर, चार्जिंग लाइन आप कॉमन पोर्ट पर फिट करेंगे मैनिफोल्ड गेज के। मैनिफोल्ड गेज के लो साइड से एक दूसरी चार्जिंग लाइन निकालकर आप सक्शन सर्विस वाल्व के सक्शन सर्विस पोर्ट पर फिट करेंगे। ठीक है, सक्शन सर्विस पोर्ट पर बराबर फिट कर दीजिएगा।
ये दोनों वाल्व, सक्शन सर्विस वाल्व आपको राइट आउट रखना है, डिस्चार्ज सर्विस वाल्व भी आपको राइट आउट रखना है। इतना करने के बाद आप मैनिफोल्ड गेज के ऊपर लगा हुआ जो लो साइड का जो वाल्व है ये आपको खोलना है। ठीक है, आप लो साइड का जो वाल्व है ये मैनिफोल्ड गेज का, ये खोल दीजिए। ये वैक्यूम पंप यहाँ से चालू कीजिए। जैसे ही आप वैक्यूम पंप चालू करेंगे, वैक्यूम पंप सिस्टम के अंदर से एयर वगैरह के प्रेशर को या नाइट्रोजन जो आपने डाली थी उसके प्रेशर को लेकर वैक्यूम पंप उसे हवा में डिस्चार्ज करने लगेगा। ठीक है, ये आप वैक्यूमाइजिंग प्रोसेस चलने दें कम से कम आधे पौने घंटे तक। ठीक है, आपको यहाँ पर लो साइड पर देखते जाना है कि कितनी वैक्यूमाइजिंग हो रही है। कम से कम वैक्यूमाइजिंग जो है वो अबाउट 100 या 200 माइक्रॉन्स तक आपको वैक्यूमाइज करना है। ठीक है, आधा पौने घंटे तक आप वैक्यूमाइज करने दें। ये दोनों सर्विस वाल्व राइट आउट रखें। चार्जिंग लाइन जो है आपने कहाँ फिट करनी है, सक्शन सर्विस वाल्व के सक्शन सर्विस पोर्ट पर। ठीक है, ये चार्जिंग लाइन बिल्कुल ही टाइट होनी चाहिए। आधे पौने घंटे के बाद जब आपको लगता है कि हाँ ठीक है वैक्यूमाइजिंग हो गया होगा, अब आपको वैक्यूमाइजिंग बंद करना है। ठीक है, वैक्यूमाइजिंग प्रोसेस बंद करने के लिए सबसे पहले मैनिफोल्ड का जो लो साइड सर्विस पोर्ट है, सर्विस पोर्ट का वाल्व है जो आपने राइट आउट करके रखा था, इसको क्लोज कर दीजिए, राइट इन कर दीजिए। इतना करने के बाद आप दोनों ये जो चार्जिंग लाइन लगी हुई है सक्शन सर्विस वाल्व के सक्शन सर्विस पोर्ट पर, ये चार्जिंग लाइन आप यहाँ से निकाल दीजिए और वैक्यूम पंप बंद करके हटा दीजिए। ठीक है, अब आपका वैक्यूमाइज सिस्टम पूरा वैक्यूमाइज हो चुका है, अंदर वैक्यूम क्रिएट हो चुका है। अंदर जरा भी एयर या जरा भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, इसीलिए हम वैक्यूम करते हैं। वैक्यूमाइजिंग के बाद गैस चार्जिंग में अपना लास्ट स्टेप होगा गैस चार्ज करना। गैस चार्ज करने के लिए आपको R22, अगर सिस्टम R22 की है तो आपको R22 का सिलेंडर चाहिए। अगर सिस्टम 132 की होगी तो आपको वो रेफ्रिजरेंट का सिलेंडर चाहिए। अगर सिस्टम R410A की है तो आपको 410 का A का सिलेंडर चाहिए। ठीक है, आपको सिलेंडर लेना है, आपको वेइंग स्केल की ज़रूरत पड़ेगी। आप भरा हुआ सिलेंडर जो है वेइंग स्केल पर रख देंगे, अंदर देख लेंगे कि अंदर रेफ्रिजरेंट कितनी है। अगर 1 टन का स्प्लिट यूनिट हुआ तो आपके पास कम से कम 1 किलो से ऊपर रेफ्रिजरेंट होनी ही चाहिए। जितना बड़ा स्प्लिट यूनिट होगा उतनी ज़्यादा रेफ्रिजरेंट की रिक्वायरमेंट बढ़ती जाएगी। चलिए देखते हैं अब फाइनली गैस चार्ज किस तरह किया जाता है। हमने ऑलरेडी सिस्टम को वैक्यूमाइज करके रखा था। वैक्यूमाइज करने के बाद अब गैस चार्जिंग स्टार्ट करने के लिए आप सर्विस लाइन जो है, सर्विस सिलेंडर है रेफ्रिजरेंट का, वहां से एक चार्जिंग लाइन लेकर, चार्जिंग होज लेकर आप मैनिफोल्ड गेज के कॉमन पोर्ट पर उसे फिट करेंगे। सबसे पहले मैनिफोल्ड गेज का जो लो साइड का पोर्ट है, यहाँ से आप एक दूसरी चार्जिंग लाइन निकाल कर आप सक्शन पोर्ट पर हल्का सा उसको फिट करके रखेंगे, ज़्यादा दबाना नहीं है। ठीक है, इतना करने के बाद आप मैनिफोल्ड गेज का लो साइड का वाल्व ओपन कर देंगे, राइट आउट कर देंगे। इसके बाद ये जो चार्जिंग लाइन आपने लगाई है इसके अंदर हवा होगी, इज़न्ट इट? ये एयर आपको निकालना ज़रूरी है। इसको कहा जाता है पर्जिंग आउट एयर, पर्जिंग कहते हैं जिसे शॉर्ट में। तो आपको ये पर्जिंग करना है। अंदर जो चार्जिंग लाइन के अंदर एयर भरी होगी या मैनिफोल्ड गेज के जो अंदर एयर भरी होगी वो एयर पहले एटमॉस्फेयर में बाहर निकाल देनी है, नहीं तो ये एयर जो है वो गैस के साथ सिस्टम में चली जाएगी, जिसकी वजह से सिस्टम जो है वो काम नहीं करेगी बराबर से एयर की वजह से। तो सबसे पहले आपको पर्जिंग करके एयर को बाहर निकालना है। पर्जिंग करने के लिए ये इतने कनेक्शंस चार्जिंग लाइन के करने के बाद आपको सर्विस सिलेंडर जो है रेफ्रिजरेंट का, उसका वाल्व खोलना है। खोलने के बाद ये रेफ्रिजरेंट चार्जिंग लाइन से होती हुई, मैनिफोल्ड से, गेज से होती हुई रेफ्रिजरेंट यहाँ तक पहुँचेगी। ये आपने अभी लूज रखा है चार्जिंग लाइन का ये वाला हिस्सा, ये वाला एंड, यहाँ से रेफ्रिजरेंट लीक होने लगेगी और रेफ्रिजरेंट के साथ जो है चार्जिंग लाइन में भरी हवा भी लीक हो जाएगी। तो रेफ्रिजरेंट थोड़ी सी आप लीक करें जिसके जरिए हवा भी लीक हो जाएगी, एयर भी लीक हो जाएगी।
पर्जिंग करने के बाद आप एक बार वेइंग स्केल पर गैस का वजन देख लें, वेइंग स्केल पर आप गैस का वजन देख लें और उसको रिकॉर्ड कर लें, ताकि अब हम जब चार्ज करेंगे तो हमें मालूम पड़े कि अंदर कितनी गैस हम चार्ज कर चुके हैं बाय वेट। गैस का वजन नोट डाउन करने के बाद आप ये चार्जिंग लाइन का ये वाला जो सिरा यहाँ पर सर्विस पोर्ट पर लगा था, ये वाला सिरा अब हम टाइट कर देंगे। जैसे ही आप चार्जिंग लाइन का ये वाला सिरा टाइट करते हैं, अंदर सिस्टम के अंदर ऑलरेडी वैक्यूम है, रेफ्रिजरेंट अपने आप सिस्टम के अंदर जाने लगेगी। अब आपको सक्शन सर्विस वाल्व जो है उसको राइट आउट कर देना है, लिक्विड सर्विस वाल्व जो है उसको भी राइट आउट कर देना है। रेफ्रिजरेंट जो है वो आप सिस्टम में जाने लगेगी। आप रेफ्रिजरेंट का वजन यहाँ नोट डाउन करते जाइए। जैसे ही रेफ्रिजरेंट जाएगी आपको वजन नोट डाउन करना है और देखना है आप कितनी रेफ्रिजरेंट बाय वेट कितनी रेफ्रिजरेंट चार्ज कर चुके हैं। थोड़ी सी रेफ्रिजरेंट जाने के बाद आप यहाँ से आप कंट्रोल करेंगे, इसको राइट इन कर दीजिए। आप गैस डालना बंद कर दीजिए। गैस डालना बंद करने के बाद आप जो अपनी मशीन है, मशीन को इलेक्ट्रिक सप्लाई देकर ऑन कीजिए। मशीन ऑन कीजिए एंड अब हल्के हल्के से यहाँ से रेफ्रिजरेंट को चार्ज कीजिए। आपको मैनिफोल्ड गेज पर रीडिंग देखनी है और स्लोली यहाँ से मैनिफोल्ड गेज के वाल्व से आपको कंट्रोल करके चार्ज करते जाना है। आप इसे राइट आउट करेंगे, थोड़ी सी गैस भेजेंगे, यहाँ पर प्रेशर देखेंगे, आप प्रेशर राइज होता हुआ देखेंगे। अगेन थोड़ी देर के बाद थोड़ा सा गैस चार्ज करने के बाद इसको आपको राइट इन फिर से करना है। ठीक है, देखना है यहाँ प्रेशर कितना है, फिर से राइट आउट करना है। अगेन थोड़ी सी गैस जाने दीजिए, प्रेशर देखते जाइए कितना बिल्डअप हो रहा है। अगेन इसको राइट इन करना है मैनिफोल्ड गेज के पोर्ट को। तो इस तरह आप थोड़ी थोड़ी करके गैस डालते रहे। गैस डालने के साथ साथ आपको एट द सेम टाइम प्रेशर भी देखते जाना होगा कि आप प्रेशर कितना डाल रहे हैं। ठीक है, जब आपको लगता है कि प्रेशर बिल्टअप हो चुका है, अब नॉर्मली स्प्लिट यूनिट में जो है प्रेशर, बैक प्रेशर यहाँ पर हमें अबाउट 60-65 psig मिलना चाहिए R22 रेफ्रिजरेंट के लिए। जब तक आपको उतना प्रेशर नहीं मिलता, आप प्रेशर देखकर आप चार्ज कर सकते हैं। दूसरी चीज़, आप यहाँ पर वज़न भी देखते जाइए। कंपनी ने जितना स्पेसिफाई किया है वज़न, बिल्कुल उतनी ही रेफ्रिजरेंट आपको चार्ज करनी होगी। ठीक है, आपको अगर प्रेशर जितना चाहिए उतना आ चुका है, यहाँ पर आपको जितनी वज़न गैस डालनी थी उतनी आप डाल चुके हैं। अब आपको चार्जिंग प्रोसेस बंद कर देना होगा। चार्जिंग प्रोसेस बंद करने के लिए आप सबसे पहले मैनिफोल्ड गेज को राइट इन करके मैनिफोल्ड गेज का पोर्ट बंद कर दें। मैनिफोल्ड गेज को आपने राइट इन कर दिया। सर्विस सिलेंडर जो है उसका भी वाल्व बंद कर दें। इतना करने के बाद आप चार्जिंग लाइन यहाँ से डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। आप चार्जिंग लाइन सर्विस वाल्व से डिस्कनेक्ट कर दीजिए। आपकी सिस्टम अब गैस चार्ज हो चुकी है। सिस्टम को चलने दीजिए एक आध घंटे तक। एक आध घंटे के बाद फिर से चार्जिंग लाइन लगाकर आप प्रेशर देख सकते हो कितना प्रेशर आ रहा है। ठीक है, आपको लगता है कि अगर ज़्यादा और थोड़ी ज़्यादा गैस की ज़रूरत है तो आप बिल्कुल ऐसे ही चार्जिंग लाइन करके उसको पहले पर्च करके थोड़ी सी गैस और टॉप अप कर सकते हैं। आपको लगता है कि गैस ज़्यादा हो चुकी है तो ये चार्जिंग लाइन का सिरा आप यहाँ से खोल कर एक्स्ट्रा गैस लीक आउट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तरीका है शॉर्ट में चार्जिंग का। मैंने ट्राई की हुई है कि मैं फिगर में आपको चार्जिंग प्रोसेस पूरा समझा दूं। अब आइए देखते हैं चार्जिंग प्रोसेस के बाद अलग अलग गैसेस के लिए कौन से पैरामीटर्स का आपको ध्यान रखना होगा। से सपोजिंग R22 आपने चार्ज की हुई है। R22 का स्टैंडिंग प्रेशर तकरीबन 150 psig होता है। देखिए, मैं पहले ही बता दूं, ये प्रेशर रीडिंग से जो हम लोग चार्ज करते हैं, ये प्रेशर रीडिंग से चार्ज करना सही नहीं है। हमें वजन देखकर ही चार्ज करना होगा। जितना वजन रेफ्रिजरेंट का जितना वजन रिक्वायरमेंट है उतनी वजन के हिसाब से आप चार्ज कीजिए। प्रेशर जो है वो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर के हिसाब से सिस्टम का प्रेशर चेंज होते रहता है, तो खाली प्रेशर देख के चार्ज करना सिस्टम को गलत होगा। सो अगेन आई रिपीट, आपको वेट के हिसाब से ऑलवेज सिस्टम को चार्ज करनी है। वॉट एवर द केस में बी,
चलिए देखते हैं R22 अगर है तो R22 का स्टैंडिंग प्रेशर 150 psig के आसपास होता है। R22 अगर आपने मशीन में चार्ज की है तो बैक प्रेशर या सक्शन प्रेशर अबाउट 60 से 70 psig हो सकता है। डिस्चार्ज प्रेशर जो है वो 250 से 300 psig होता है, ठीक है। और अलग अलग रेफ्रिजरेंट की यहाँ पर आप बॉइलिंग पॉइंट देख सकते हो, जैसे यहाँ पर R22 की बॉइलिंग पॉइंट है -40.8 डिग्री सेल्सियस। ये जो है जीरो नहीं है, ये डिग्री है, ठीक है। ये सब में ये डिग्रीज आप लिख लीजिए, जीरो नहीं है, दिस इज डिग्रीज। R32 अगर आपने चार्ज की है तो R32 का स्टैंडिंग प्रेशर ज्यादा होता है, 240 psig। तो R32 आप चार्ज करेंगे तो सक्शन प्रेशर तकरीबन 110-125 psi के आसपास होगा और डिस्चार्ज प्रेशर जो है वो 400 to 510 psi के आसपास होगा। R410 आपने चार्ज की है तो इसका स्टैंडिंग प्रेशर होता है 225 to 230 psig। सक्शन प्रेशर होगा अबाउट 120 to 130 psi और डिस्चार्ज प्रेशर होगा अबाउट 450 to 500। तो जहां पर ये दो रेफ्रिजरेंट जो भी स्प्लिट यूनिट में चार्ज की है, आपके ब्रेजिंग्स कनेक्शंस वगैरह एकदम मजबूत होने चाहिए क्योंकि डिस्चार्ज प्रेशर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ब्रेजिंग वगैरह कनेक्शन जो हैं आपको अच्छे तरीके से करने होंगे ये दो रेफ्रिजरेंट के लिए। इसके अलावा मैंने कुछ और रेफ्रिजरेंट के पैरामीटर्स यहाँ लिखे हैं। ये वीडियो को रोक करके आप ये वीडियो की स्क्रीनशॉट ले करके ये पैरामीटर्स अपने पास रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये कुछ अलग अलग, ज़्यादातर ये पहली 3 रेफ्रिजरेंट ही स्प्लिट यूनिट में चलती है। ये 3 पैरामीटर्स तो आपको बाय हार्ट लर्न कर लेने हैं। तो ये है कुछ पैरामीटर्स चार्जिंग के वक्त जो आपकी मदद करेंगे। सक्शन प्रेशर इंपॉर्टेंट है और डिस्चार्ज प्रेशर इंपॉर्टेंट। और एक ये डायग्राम में देखिए, यहाँ पर देखिए चार्जिंग प्रोसेस चल रहा है। दिस इज चार्जिंग लाइन टू द सक्शन पोर्ट। ये वाली लिक्विड लाइन है टू द लिक्विड लाइन पोर्ट और ये वाली कॉमन लाइन है मैनिफोल्ड गेज की जो रेफ्रिजरेंट सिलेंडर पर लगी हुई है। रेफ्रिजरेंट सिलेंडर आपको वेइंग स्केल पर रखना है। तो आप वेट से तो चार्ज करेंगे ही करेंगे रेफ्रिजरेंट। वेट के अलावा देखिए यहाँ पर ये एक टेम्परेचर सेंसर है। टेम्परेचर सेंसर जो है आपको यहाँ पर माउंट करना है रिटर्न सक्शन लाइन पर सुपर हीट मेजर करने के लिए। तो रेफ्रिजरेंट को वेट के हिसाब से चार्ज तो ठीक है, बट आपको सक्शन लाइन की कितनी सुपर हीट सक्शन लाइन दे रहा है ये भी नोट डाउन करना है। अच्छे टेक्नीशियंस जो है साथ में सुपर हीटिंग देखते हैं सक्शन लाइन की। सक्शन लाइन की सुपर हीटिंग देखकर आपको चार्ज करनी है। आपको प्रेशर और टेम्परेचर चार्ट प्रेफर करना पड़ेगा। इसके लिए आपने अपनी इंस्टीट्यूट में प्रेशर टेम्परेचर चार्ट के बारे में सीखा होगा। तो अगर आपको सक्शन लाइन के ऊपर सुपर हीटिंग ज्यादा मिल रही है तो समझ जाना गैस अभी भी कम है। आपको सक्शन लाइन के ऊपर सुपर हीटिंग कम मिल रही है या बराबर मिल रही है तो आपने गैस बराबर से चार्ज करनी है जितनी जानी चाहिए। सो रिमेंबर, अगर सक्शन लाइन सुपर हीटिंग एक्सेस है, सुपर हीटिंग ज्यादा है, इसका मतलब है कि गैस आपने कम डाली हुई है। अगर सुपर हीटिंग कम है, अगर सुपर हीटिंग वेपर कम है तो आपने ज्यादा गैस डाल दी है, आपको गैस निकालनी होगी। तो बेटर तरीका होगा कि आप सक्शन लाइन पर टेम्परेचर सेंसर लगाकर सुपर हीट भी नोट डाउन कर लें सक्शन लाइन की चार्ज करने के बाद। तो ये सबसे सही तरीका है चार्जिंग बाय सुपर हीटिंग मेथड। तो यहाँ पर मैं आज की अपनी वीडियो कंप्लीट करता हूँ। आज हम लोग ने स्प्लिट यूनिट का पूरा गैस चार्जिंग प्रोसेस स्टडी किया है। वो आपको ये वीडियो से मदद मिली होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। और एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि ऐसी ही वीडियो पाने के लिए प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो के नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है वो बटन दबाकर आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में बना बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा फॉर गेटिंग द लेटेस्ट वीडियो अपडेट। मैं आज की वीडियो यहीं फिनिश करता हूँ। आने वाली वीडियो में स्प्लिट यूनिट के बारे में हम और भी डिटेल स्टडी करेंगे और लास्ट में स्प्लिट यूनिट से रिलेटेड हम MCQs डिस्कस करेंगे
जो आपके एनसीवीटी के पेपर में अभी तक आते रहे। So that's it for today. Bye my students and thank you all people very much.